देखो, इन सभी बच्चों के स्कूल में एक बहुत बड़ा चैलेंज रखा गया था। जो भी बच्चा सबसे पहले इस मुश्किल गेम के सारे पड़ाव पार करेगा, उसकी पूरे 5 साल की स्कूल फीस माफ कर दी। सुनते ही सभी बच्चे तेजी से गेम खेलने लगे। लेकिन उन्हीं बच्चों में एक छोटी सी बच्ची भी थी जो इस स्कूल में सबसे गरीब थी। उसकी माँ बहुत ज्यादा बीमार रहती थी, इसलिए वो इसकी फीस भर नहीं पा रही। जैसे ही बच्ची को इस इनाम के बारे में पता चला, वो भी हिम्मत करके गेम में उतर गई। एक एक करके वो सारे कठिन लेवल पार करती जा रही। वहाँ बैठे सभी लोग हैरान थे, इतनी छोटी बच्ची आखिर इतनी तेजी से हर मुश्किल को कैसे पार कर रही है। लेकिन बच्ची ने हार नहीं और आखिर में वो आखिरी रस्सी भी पार कर गई। इसी के साथ उसने पूरा गेम जीत लिया और उसकी 5 साल की फीस माफ। लेकिन दुख की बात तो ये है, इतनी मेहनत करने के बाद किसी ने उस छोटी बच्ची को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।